हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल आर के काला छोड़ में एक बार फिर से। तो ये है ईओन हुंडई और ये काफ़ी दूर से आए हैं और ये हमारे सब्सक्राइबर हैं और ये सेकंड बार आए हैं। पहले अल्टो करवा के लेके गए थे भाई। तो इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम है ना वो देखो, मैं दिखा देता हूँ आपको। एक तो इसका ना लीवर देखो, मैंने ये चेक कर लिया। ये लीवर है ना बहुत ज़्यादा, यानी बहुत ज़्यादा, ये देखो यूँ हिल रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा, ये देखो बहुत ज़्यादा हिल रहा है। और इसके गेयर लगाते टाइम भी यानी वाइब्रेट बहुत ज़्यादा कर रहा है गाड़ी चलने में, ये प्रॉब्लम है। और इसके व्हील भी होंगे और यानी इसकी सर्विसिंग वगैरह होगी, इंजन फ्लश वगैरह सब होएगा। ये देखो इंजन ऑयल की कंडीशन, ये देखो इंजन के अंदर काफ़ी ज़्यादा वो हो रहा है प्रॉब्लम। यानी सब्सक्राइबर हैं, काफ़ी दूर से आए हैं और ये दूसरी बार आए हैं भाई। ये इनकी गाड़ी है, ये ऑरेंज वाले की, और ये भाई है जो इनके साथ आए हुए हैं। पहले अल्टो करवा के लेके गए थे आप ना। अल्टो में क्या क्या प्रॉब्लम आई थी अपने में? अल्टो में पिकअप की प्रॉब्लम थी सबसे मेजर। हाँ, और क्या क्या बताया था आपको दिल्ली में? दिल्ली में तो बुरी हालत है। दिल्ली में तो क्या क्या बता दिया था, इंजन खोलना पड़ेगा, ये खोलना पड़ेगा, वो। अच्छा, और अब कैसी चल रही है गाड़ी? अब तो चलो इनकी अल्टो अगली बार आएगी तो उसका भी दिखाएंगे आपको। फिलहाल इसकी सर्विसिंग के लिए आई है, करते हैं इनकी सर्विस गाड़ी की, दिखाते हैं आपको वन बाय वन, स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों ये देखो, एक और चीज़ है ना देखने को मिली इसमें, यानी इन्होंने कोई डीलर से गाड़ी ली है ना। और ये देखो यानी कि ये हाल है, ये देखो शोकर ऐसा लग रहा है, यानी ऊपर की प्लेट है ना, सिर्फ ये नहीं डाल दी और कुछ नहीं करवाया। देखो शोकर देखो किस कंडीशन में, ये देखो यानी जेक लगाने बाद में इतना फ्री हो गया, हाथ से हिल रहा है। और देखो एक सेकंड, आप ये वीडियो बनाना सर, थोड़ा सा इसका वीडियो बना लो। और ये देखो शोकर को जैसे ही मैं हाथ से उठा रहा हूँ, ये देखो कितनी चिपले इसमें, ये देखो इस तरीके का काम करके जुगाड़ करके दिया है। अब देखो ये टायर भी दिखाओ, टायर भी दिखाओ, देखो टायर में देखो कितनी चाल है, ये देखो यानी इस तरीके जुगाड़ किया है देखो इनके दिल्ली में। और ये देखो दोनों टायरों की ये कर रखी है। तो चलो और तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, तो वो बना लेंगे। अभी इसमें इंजन फ्लैट डाल रहे हैं, तो पकड़ो बनाओ भाई। तो देखो इंजन फ्लैट डाल देते हैं। पहले इनका इंजन फ्लश किया जा रहा है। चलो चालू करो, गाड़ी चालू कर दो 10 मिनट के लिए। ये गाड़ी को 10 मिनट स्टार्ट रखेंगे ताकि इंजन फ्लश अपना काम कर सके, तो उसके बाद में इंजन ऑयल निकालेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, इसका गेयर लीवर बाहर निकाल लिया हमने। इसके देखो सब कुछ ये देखो ख़त्म पड़े हैं, ये देखो आपको दिखा देता हूँ। ये देखो सब कुछ ख़त्म पड़ा है, ये देखिए, ये देखो ज़्यादातर आइटम ख़त्म सा ही है इसका, ये मान लीजिए आप। तो चलो करते हैं इसको भी सही और इसका गियर को भी सही करते हैं। ये होता है, मतलब ये प्रॉब्लम होती है, जैसे गियर लीवर वाइब्रेट करता है या गियर लगने में तकलीफ़ होती है ना। मैं आप लोगों को बता दूं तो ये छोटी सी बुसें होती हैं, इनसे प्रॉब्लम आती है। और ये चीज़ हो गया, रिपेयर कोई नहीं करता, ये आपका सीधा उठा के असेंबली नई डाल दी जाती है। सीधा उठाया, ये असेंबली पूरी नई डाल दी जाएगी और आपसे का गियर सही कर दिया जाएगा। जबकि सबसे छोटा प्रोसेस होता है कि ये इसकी बुसें रिप्लेस कर देना, क्योंकि इसमें देखो ये होता है कि देखो इसमें रिपीट आती है ठुकी, ये अलग से यानी होती नहीं है। अब इसको रिपेयर करने के लिए इसको आराम से खोल के आप इसमें दूसरे नट लगाओ और इसकी बुशों को चेंज करो। तो चलो करते हैं, फिर दिखाता हूँ आपको देखो गियर की क्या कंडीशन होती है। तो ये देखिए दोस्तों, लीवर रॉड तैयार कर दी है, इसकी रिपीट वगैरह ठुका के इसमें बुशे वगैरह करके इसमें बनवा कर और ये तैयार कर दी है। और बहुत ही कम पैसे में तैयार हुई है, ये मान के चलिए ये 100 रुपये में तैयार हो गई। तो चलो करते हैं, इसको लगाते हैं। तो ये देखो दोस्तों, इसका एयर फिल्टर बाहर निकाल लिया है, ऑयल इसका निकाल लिया, ऑयल बिल्कुल ख़त्म है। देखो ऑयल बिल्कुल ख़त्म है, एयर क्लीनर की दशा बहुत ज़्यादा ख़राब है। ये देखो पीछे से, ये देखो सब ख़त्म है। ऑयल फिल्टर खोल रहे हैं, वो सारा चेंज करेंगे। और गेयर लीवर का कर ही दिया है, गेयर लीवर का मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो दोस्तों
अब देखो गेयर लीवर पहले भी था और अब देखो, ये देखो बिल्कुल ओरिजिनल। ये देखो पहले ये पूरा वहाँ तक जाता है जब तक लोड ही नहीं आ रहा था इसके ऊपर, यानी बहुत नाच रहा था ये। और अब देखो इतना सा उधर लिया, लोड पड़ गया दूसरे गियर का, सिर्फ इतना सा लेने पर। ये देखो, और इतना सा इधर लेते बैक गियर का लोड पड़ गया, यानी सिर्फ ये जो ओरिजिनल पिले होती है ना वही है इसमें। ये देखो बस इतनी सी पिले है। और पहले आप है ना यूँ ले रहे थे जब खट आवाज़ करता था, है ना? हाँ, है ना? अब कितनी तेज ले लो आवाज़ नहीं है बिल्कुल। गेट लगा महसूस हो रहा है बिल्कुल, दिखाना। देखो हाँ महसूस तो हो रहा है अब देखो, है ना? पहले तो महसूस ही नहीं हो रहा था, है ना? ऐसा लगता था गेट लगा नहीं लगा, कंफ्यूजन होती थी बहुत ज्यादा। अरे अब वो देखो आप, हाँ। पहले आप इधर लेते थे ना तो कट आवाज़ आती थी बहुत भयंकर, हाँ, खट खट, है ना? अब नहीं आ रही बिल्कुल भी, क्योंकि ये लीवर बहुत ज़्यादा इधर आ रहा था, बहुत ही ज़्यादा उधर भी जा रहा था और इधर भी आ रहा था। और इस वजह से ये जो है ना ये लॉक करते हैं ना गेयर लॉक का, इसके अंदर टकराता था ये। अच्छा, अब इसके क्या फिक्स कर दिया ना, आप देखो ओरिजिनल है नहीं, बिल्कुल बढ़िया हो गया, मजा आ गया। तो चलो दोस्तों, इनका ये काम भी बढ़िया हो गया, इन्होंने भी चेक कर लिया सर जी ने। तो चलो और करते हैं धीरे धीरे। तो दोस्तों ऑयल पल्टी हो गई है, स्टार्ट कर दिया। अभी इसमें थ्रोटल बॉडी क्लीन करेंगे इसकी। देखो एयर फिल्टर लगा दिया, ऑयल फिल्टर नया लगा दिया पूरा, और ऑयल भी डाल दिया हमने, लेकिन वीडियो नहीं बनाया क्योंकि ऑयल डालते टाइम सर जी बात कर रहे थे। अब आप वीडियो बना दो, मैं इसकी थ्रोटल बॉडी क्लीन कर देता हूँ। तो देखो दोस्तों इस तरीके से दोस्तों इस तरह के थ्रोटल बॉडी क्लीन करनी पड़ती है सर्विस में। ये सारा काम हो गया है इनका, अब इनका कूलेंट चेंज करना बाकी है, वो भी अभी करेंगे। चलो तो ये देखिए दोस्तों, ये टायर, ये देखो ये सिर्फ ऊपर की प्लेट है ना, ये चेंज करी है सिर्फ, ये दूसरी डाली है। और टायर देखो अब बिल्कुल भी, यानी कितना ही ताकत से ऊपर उठाओ बिल्कुल भी प्ले नहीं है। देखो इसमें 0 प्ले। अब ये बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेगी, ना इसका बबलिंग करेगी, यानी काफ़ी सारी प्रॉब्लम आती है उससे। ये देखो बिल्कुल टायर फिक्स। ये देखो सिर्फ ये प्लेट चेंज हुई है दोस्तों। तो चलो करते हैं फिट और चीज़ें। और भाई साहब भी चलो इनको भी चला कर दिखवाएंगे आप, ये सब करने के बाद में इनको क्या परफॉर्म मिलता है गाड़ी का। टेस्ट ड्राइव लगाएंगे सर से। गाड़ी तैयार है, अब हम टेस्ट ड्राइव पे जा रहे हैं, कस्टमर से ही चलवाएंगे, उन्हीं को परफॉर्म देखेंगे क्या आता है। चलो तो दोस्तों अभी हम इसकी टेस्ट ड्राइव लेने जा रहे हैं। और भैया का भी देखो भाई क्या फीलिंग है, मतलब गाड़ी में पहले में और अब में? पहले से काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गई है गाड़ी, है ना? और पिकअप भी काफ़ी अच्छी है। और ये भैया मेरे से जुड़े थे ना, जो ये जुड़े थे, ये लेके आए हैं इनको। आपकी क्या प्रॉब्लम थी वो ऑल्टो में? ऑल्टो में मेरी प्रॉब्लम पिकअप की, सबसे ज़्यादा पिकअप की प्रॉब्लम थी, बहुत समस्या। एसी चलाने पर एसी अरे वो मेरा क्या था ना कि इंजन को ओवरहीट हो रहा था। हाँ। एसी कूलिंग नहीं कर रहा था। हाँ। और सबसे थोड़ी दिक्कत ये थी कि 20-30 मतलब 20-30 की स्पीड पे जाके स्टक हो जाती थी गाड़ी, पिकअप लेती नहीं थी। और अब तो इस समय स्पीड ऐसी चलती है जबरदस्त। और अपन ने इंजन थोड़ी ना खोला है, इंजन नहीं खोला हम लोगों ने, तो आपको बिना इंजन खोले ही करके दिया है ना मैंने। इंजन बिना खोले। और आपको दिल्ली में क्या बताया था? दिल्ली में तो पूरी गाड़ी खोलने के लिए बोल दिया था। अच्छा, ये क्लच प्लेट चेंज होगा, वो अपना क्या बोलते हैं उसे, टैपेड अपने टैपेड किए थे। हाँ टैपेड चेंज होंगे, जबकि हम लोगों ने इनके टैपेड सेट किए थे, और 2 से 3 चिड़ी टैपेड की जो पुरानी थी ना वो डाली थी हमने। शॉकर टाइट हो गया ना प्लेट लगाने से, शॉकर को पकड़ लिया ना पत्ती में। हाँ तो दोस्तों चलो चलते हैं, अभी लंबी ट्रायल लेंगे, फिर भैया को रवाना भी करेंगे, इनको दिल्ली पहुंचना है। चलो तो दोस्तों ये देखिए हम काफ़ी दूर तक यानी ट्रायल लेने आए हैं सर जी के साथ। मैंने इनको ये भी दिखाने का बोला, मैं चलो डैम दिखा देता हूँ। तो गाड़ी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है और काफ़ी बेहतरीन, सर जी को भी काफ़ी बढ़िया है ना सर? एकदम बढ़िया है ना? गाड़ी चलाने में भी स्मूथ है। चलो अब दुकान चल के ही फिर वीडियो ख़त्म करते हैं। चलो अब थोड़ा हम लोग फ़ोटो शूट देख लेते हैं कुछ। भाई
कीमत तो तो है। दोस्तों हम लोग गाड़ी चला के देखे हैं और काफ़ी दूर तक देखो नाइट हो गई, यानी चला के देखने में। ये गाड़ी ओनर है भाई। तो भाई गाड़ी कैसी तैयार हुई आपके हिसाब से बताओ। गाड़ी चला के भी देखी, गाड़ी भी काफ़ी अच्छी और स्मूथ है। बढ़िया है ना, आपके लिए मज़ा आ रहा है, बिल्कुल बढ़िया परफॉर्म कर रही है गाड़ी। तो दोस्तों ये काफ़ी दूर से आए थे भाई हम, ये भाई, क्योंकि ये पहले भी गाड़ी करा के लेके इनके दोस्त, तो ये भी आए थे, ये भी एक्सपीरियंस करना चाहते हैं भाई किस तरीके का काम है। तो दिल्ली से आते हैं भाई। फुल सेटिस्फाइड। फुल। चलो ओके सर, थैंक यू। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी कोई ना कोई बेहतरीन मैकेनिकल नॉलेज होगी जो आप लोगों के फ़ायदे की होगी। ये वीडियो तो मैंने इसलिए बनाया क्योंकि ये भाई है ना, पहले यानी बहुत परेशान था अल्टो से, उसमें सोल्यूशन नहीं मिल पा रहा था, हर कोई इंजन खोलने बोल रहा था, तो इनका मैंने सोल्यूशन करके दिया था। तो तब से मेरे से जुड़े हुए हैं। तो चलो चलते हैं, आप कोई और वीडियो बनाएंगे जो आप लोगों के नॉलेज की होगी और आप लोगों को फ़ायदे की होगी। अभी तो मैंने इन लोगों की बनाई ताकि ये भाई काफ़ी दूर से आते हैं, काफ़ी बार आते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में जो ऐसी कोई ना कोई बेहतरीन मैकेनिकल नॉलेज होगी जो आप लोगों को फ़ायदे की होगी। थैंक यू सो मच।